you to keep your questions short and precise. We will continue the session beyond 7 o'clock, so we'll end at about 5 past or 10 past 7. Thank you very much. Over to you. Thank you all for being here. Can you hear me? Is it heard? Yeah. Okay. So it's my great pleasure to introduce seven, or is it six? One, two, three, four. Six poetic voices from the Hindi-speaking world. And I think each of our speakers is well-known, well-published. What I'm going to do is give a very brief introduction for each one. And I have a feeling that their poems will speak for themselves. Our first poet is Sitanshu Yashchandra. He is from Gujarat. He writes in both Gujarati and English. He is a poet, playwright, critical theorist, and cultural historian. Sitanshu is the recipient of several prestigious awards, including the Padma Shri. He is currently also the editor of the research journal Forbes Gujarati Sabha Triamasik. The second speaker on our list is Dr. Saraswati Mathur. She has two publications on poetry. Today she will recite poems that reflect her concerns about women. I hope I've introduced it. And special children, all right. The next one I introduce is Devyani Bharadwaj, and she's from Rajasthan also. She has worked as a journalist for Rajasthan Patrika and Dainik Bhaskar. Today, she too will share poems that reflect women's lives, right? Premchand Gandhi is a Hindi love poet. He is from Rajasthan. He recited to me one of his beautiful love poems. I was so moved just a minute ago. I thank you. He writes about art and culture and has recently published a series of poems on language, on Bhasha, in which he has 20 poems about language of atheists and another 20 on the corridor of language and literature. A collection of his love poems is under publication. Om Nagar is the next one, and he's from Kota. He writes both in Rajasthani and in Hindi. One of his collections is called Jab Bhi Likhne Baithta Hoon Kavita. This came out in 2011. And he received the Kendriya Sahitya Academy Yuva Puraskar for this one. He has another Hindi Kavita collection, which is called Dekhna Ek Din. And this was also awarded altogether, and he has publications, I think six publications to your credit. So it's a great pleasure to introduce you. And finally, I want to introduce Atul Kanak. He writes in Hindi and Rajasthani, and his novel, Joon Yatra, is in Rajasthani. And that received a prestigious Academy Award last year. He also writes romantic lyrics. He writes satire. And then he translates Oriya poems into Rajasthani. So it's altogether an overwhelmingly impressive poetic, gathering. So I look forward to this as much as my audience. So let's start without any delay, and I hand it over to Sitanshu right away. Thank you. Dosto, वैसे यह जगह का नाम बैठक है, लेकिन थोड़ा दौड़ने के मैदान जैसा है, क्योंकि हम 7-7 मिनट में ये हमारी कृतियाँ प्रस्तुत करेंगे। तो मेरे लिए कविता क्या है? उसके आपको थोड़ी सी झलक मिले, ऐसी कोई कृतियाँ आपके पास प्रस्तुत करूँगा,
तो एक तो मेरे लिए कविता ट्रांसग्रेशन है, जिसे सीमोल्लंघन कहते हैं। जो भी हमारे पास आता है उसको उलंघ कर थोड़ा आगे जाना वो, और उस पर गुजराती भाषा भी आती है। गुजराती भाषा का इस तरह से मैं प्रयोग करना चाहता हूँ कि उससे थोड़ा आगे हम जा सकें, और उसमें मिथोलॉजी भी आती है। तो आप तो समुद्र मंथन के पुराण कल्पन से परिचित है, तो उसके बारे में एक कविता है, उसका नाम समुद्र है, और उसमें आई ट्राई टू ट्रांसग्रेस, ट्राई टू गो बियॉन्ड द मिथ ऑन विच आई वर्क। छोटी सी कविता है, पहली दो पंक्तियाँ मैं गुजराती में पढ़ूंगा, तो उसका आपको कुछ उसका स्वर व्यंजन भी आपके मन में आए। समुद्र। देवो अने दानवोए सरल करी नाख्यो ते पहलानो समुद्र में जोयो छे। उसका हिंदी अनुवाद मेरे दोस्त ने किया है। समुद्र। देवों और दानवों ने सरल कर बना दिया, इससे पहले का समुद्र मैंने देखा है। मैंने वड़वानल के प्रकाश में पानी देखा है, आग और सीलन दो अलग नहीं कर सकते, भीगना और जलना दोनों में कोई फर्क नहीं होता। जब मैं समुद्र की सतह से ऊपर आऊंगा तो मेरी मुट्ठियों में मोती नहीं होंगे, मैं गोताखोर नहीं हूं, मैं कवि हूं। जो कुछ है वह मेरी आंखों में है। तो हम जो जहाँ जिस भी वास्तव में हम जाते हैं, तो कोई और हो तो वास्तव में से धन या सत्ता लेकर आता है, लेकिन हम सबके पास वो मुट्ठी नहीं है, आंखें हैं, और जो देखते हैं वो आपके पास प्रस्तुत करते हैं। तो ऐसा जब हो तो वास्तव के भी कई स्वरूप हमारे पास आते हैं, और वो जो बाजार में या तो राजमहल में एक इकाई आती है वास्तव की, तो कविता के पास, कला के पास वो इकाई बिखर जाती है और एक से अधिक हो जाती है। उसकी एक कविता है, उसका गुजराती शीर्षक है दरेक चीज बेबे, यानी हर चीज दो दो। उसका अंग्रेजी अनुवाद है, वो मैं पढ़ूंगा। ईच थिंग ट्वाइस, ईच थिंग आई हैव इट ट्वाइस। Each door, each wall, each moon, each stretch of land, each cup or star. One cup made of glass, and again the same of stainless steel. For the star of glass, I make every effort to keep it safe as long as possible. Saving it for years on, for seconds, centuries, or weeks altogether, from breaking, from the flaps of wings of wicked birds that could shatter it. I spend a whole lifetime to make sure that it does not slip out of hand grip and is not kicked by a foot, does not fall down from somebody's window pane. That star of glass, or the glass town, जिसमें हम सब रहते हैं। Afterwards, when the cup made of glass suddenly breaks unexpectedly, I notice effortless the full cup of stainless steel, so full, full up to its brim. तो गवाना और पाना दोनों एक है, वो हर मनुष्य जानता है। तो इसकी कविता थी, गवाना यानी क्या। तो ट्रांसग्रेशन है, वो भी एक एंट्री भी है। जब हम एक सीमा के पार जाते हैं तो दूसरी सीमा के भीतर आते हैं, और ये सारी चीज़ें ये भूगोल में नहीं आती है और पॉलिटिक्स में भी नहीं आती है,
तो अंतिम कृति है उसका शीर्षक है गुजराती में हा, उसके ऊपर बिंदी लगा दे तो हिंदी हाँ हो जाता है। तो हाँ कहना यानी क्या मनुष्य के लिए, सब कहते हैं कि आप पॉजिटिव बनो पॉजिटिव बनो, अभी तो इसका बहुत ये चला है। तो मैंने कहा कि हाँ कहना यानी क्या, वो तो हम जरा सोचे तो सही क्या है। इसका अनुवाद अंग्रेजी अनुवाद है यस, आई सेड यस, बर्ड्स ब्रोक आउट ऑफ एग शेल्स, ऑरेंज सन ऑफ एन अर्ली मॉर्निंग ब्लॉसम्ड अटॉप अ केवड़ा श्रब, ब्लैक डार्क अर्थ ऑफ ट्री रूट्स रोज अप टर्न्ड इनटू ग्रीन लीव्स ऑफ और टाइनी ब्रांचेस, एंड फ्रॉम बिटवीन हेवी शोल्डर्स हेल्ड अगेंस्ट अ बिहेडिंग ब्लॉक रेड थिक फ्लूइड बिगैन टू फ्लो स्लोली। How I had hesitated before uttering that word. I knew well its fearsome beauty. Have you ever had a boil on your body, reaching deep through flesh to the marrow of bone, beginning there and not coming up to the skin, and slowly surfacing, sun of pain, dazzling your eyes with blinding radiance? No sunglasses for you, no sleep for long, and then finally, yes, finally it bursts. That bursting is yes. There is no half a yes. The yes of the yes and no is something else altogether. I am talking of the lone yes. Eggshells broke open and yellow pus fluttered out. I had said yes. They all stepped back. All hands were withdrawn. Hands of friends that had been stretched out. Hands of foes that had been raised. It costs to say yes in this land of yes and no. I have been a traveler through distant lands of learning. I ought to be writing accounts of my journeys across the continents of cultures. But something went wrong. I came across the usual signboard and the outskirts of a town. Hope you had a pleasant stay. Come back to this town of Nadiad. It is a town in Gujarat. I went to the other side of the signboard to see the welcome sign from the other town, from the other side, the town of Paris, a city limit of which had extended up to that. I looked and found the riverside of the signboard blank. I said yes to that emptiness. Wouldn't it have been better to say many tiny little yeses all across? Utter them and the folks run up to you, Farishta, Farishta, Savior, come, and they believe that it'll be done well, the good folks. Why don't you describe the beauty of nature in your poems? A rich farmer of yes and no land once asked me. Listen then, I have said yes to the river that laughs out excited by the plunging of a hippopotamus into its rushing waters, and the warm summer which has set on the north hill of the river melting tons of snow on their peaks. No one could now stop the floods which would soon come and devastate the dirty taluk towns clustered on her banks. Have you ever seen a farmhouse catch fire? Men running away, cattle tied to their posts, pulling at the chain, flames creeping closer, and the heat and the light brighter, brighter still, and the eyes shut tight. Then, before the tight shut eyes, appear the mother who bears us all, and she would say yes, obstinate idiot, say yes. I have said yes to that. It is quiet that followed. Who then would come out of the eggshell? The newborn of the moon-mad chakor bird, and the newborn of the sun-drenched hawk. When you say the lone yes to both the night lotus and the lotus of midday, then which time
should your own sky display on its vast dial? Yes is the last word that the speaker speaks. After that, his silence. I ask Saraswati ji now. माँ वाग्देवी को नमन। मंच और सभा में उपस्थित सभी आत्मीयजनों, मित्रों और सुनने वालों को नमन। आज जो पहली कविता मैं आपके सामने प्रस्तुत करने जा रही हूँ, वह कुछ विशेष बच्चों को समर्पित है। ऐसे बच्चे जो देख नहीं सकते, सुन और बोल नहीं सकते, पर बसंत के आगमन पर वो कैसा महसूस करते हैं, इन अनुभूतियों को मैंने शब्दों में बांधने की कोशिश की है और मैं आपका साझा करना चाहती हूँ। और पहली जो मेरी कविता है उसका शीर्षक है बसंत के आगमन पर। आज की रात में कविता लिखूंगी, आज की रात में कविता लिखूंगी उन नेत्रहीनों के लिए जो देख नहीं सकते हैं पर बसंत के आने पर खुश हैं। फूलों की खुशबू महसूस करके सोचती हूँ बसंत के आगमन की खुशी में आज उन्हें खुशबुओं से भरा गुलदस्ता दिया हूँ। आज की रात में कविता लिखूंगी, आज की रात में कविता लिखूंगी उन मूक बच्चों के बारे में जो बोल नहीं सकते पर बसंत के आने पर खुश हैं। आंखों से छू रहे हैं फूलों को, सोचती हूँ बसंत के आगमन की खुशी में उन्हें आशाओं से भरा एक गीत सुनाऊं। आज की रात में कविता लिखूंगी, आज की रात में कविता लिखूंगी उन बधिरों के बारे में जो सुन नहीं सकते हैं पर बसंत के आने पर खुश हैं। चिड़ियों को चहचहाते देखकर सोचती हूँ उन्हें आज समुद्र की लहरें दिखाऊं। आज की रात में कविता लिखूंगी, आज की रात में कविता लिखूंगी उन मन बुद्धि बच्चों के लिए जो समझ नहीं पाते पर सितारों को देखकर मुस्कुराते हैं, जो समझ नहीं पाते पर सितारों को देखकर मुस्कुराते हैं। सोचती हूँ उन्हें आज ढेर से गुब्बारे दे आऊं ताकि उन्हें उड़ाकर वे ऊपर सितारों तक जाता देख सकें। आज की रात में कविता लिखूंगी, आज की रात में कविता लिखूंगी उन पैर से असहाय बच्चों के लिए जो चल नहीं पाते पर बसंत के आने पर खुश हैं। सोचती हूँ उन्हें फूलों की एक रंग बिरंगी किताबें दे आऊं जिन्हें पलटकर जीवन से भरपूर दुनिया की वे यात्रा कर लें। आज की रात में कविता लिखूंगी, फिर उन सभी को पहाड़ों पर ले जाऊं, फिर उन सभी को पहाड़ों पर ले जाऊं, उन्हें धरती की इंद्रधनुषी सीमाएं दिखाऊं, इस बसंत पर उन्हें भी एक सपना दिखाऊं, इस बसंत पर उन्हें भी एक सपना दिखाऊं कि आशाओं में एक नया अर्श होता है, उन्हें भी एक सपना दिखाऊं कि आशाओं में एक नया अर्श होता है और बसंत में नवजीवन का स्पर्श होता है और बसंत में नवजीवन का स्पर्श होता है और बसंत में नवजीवन का स्पर्श होता है। धन्यवाद। कल गणतंत्र दिवस है, आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देती हूँ। यह कविता समर्पित है उन शहीदों की पत्नियों के लिए जिनके पति देश के लिए कुर्बान हो गए। इस कविता में आप सुनिएगा कि शहीद की एक भी पत्नी के उद्गार हैं जिन्हें मैंने शब्दों में बांधा है, आपके साथ साझा करना चाहूंगी। एक शहीद की पत्नी क्या कह रही है अपने पति के जाने के बाद। तुम ऐसे गए भीत जैसे हो इतिहास, मैंने सोचा था कि हवा की तरह तान लूंगी तुम्हें, अपने जीवन की मुट्ठी में बांध लूंगी तुम्हें, लेकिन तुम लौट कर ही नहीं आए, लेकिन तुम लौट कर ही नहीं आए। मैं भी भूल गई थी कि तुम तो स्वप्न हो गए हो, मैं भी भूल गई थी कि तुम तो स्वप्न हो गए हो, यथार्थ नहीं रहे। ओ मेरे तुम सुनो, आज भी तुम मेरे लिए एक एहसास हो, आभास हो, मधुमास हो, क्योंकि देश पर कुर्बान होकर तुमने दिया है मुझे मान एक शहीद की बीवी होने का। अब नहीं है मुझे गम तुम्हें खोने का, क्योंकि जो मैंने पाया है
वह मेरे लिए नियति है, धूप की तरह जिसे बांधकर आंचल में मैं नहीं रख सकती। पर प्रिय आज मैं तुमसे कहती हूँ पर प्रिय आज मैं तुमसे कहती हूँ कि कल सिर्फ तुम मेरे प्राण थे, कल तुम मेरे प्राण थे, आज सारे भारत की शान हो, शान हो, शान हो। अगली कविता है ये बच्चा किसका है। आप और हम सभी जानते हैं कि बच्चे हमारी भावी पीढ़ी के कर्णधार हैं, पर बहुत आत्मग्लानि होती है ये देखकर कि सोने की चिड़िया आज़ादी कितने वर्षों बाद सोने की चिड़िया कहे जाने वाले भारतवर्ष में समाज से जुड़ा एक वर्ग गली गली चौराहों पर भीख मांगता है। मैंने इस दृश्य को अपने शब्द दिए हैं, मैं आपके साथ साझा करना चाहूँगी। सुबह की चादर फेंक वो उठ खड़ा हुआ और चल पड़ा चौराहे पर भूख के बादलों से टपकती बेबसी की बारिश में। फटे चीथड़ों से तन ढके गीला गीला सा यह बच्चा किसका है, यह बच्चा किसका है, कितना अभ्यस्त है इसका बचपन, कितना अभ्यस्त है इसका बचपन। गेंद गुब्बारे फिरकी पतंग नहीं मांगता, गेंद गुब्बारे फिरकी पतंग नहीं मांगता, छोटे छोटे हाथ फैलाता कुछ खनकाता सिक्के मांगता, यह बच्चा किसका है, यह बच्चा किसका है। सोने की चिड़िया कहलाने वाले भारत के हर गली चौराहों पर जो माँ की गोद छोड़कर उगता बढ़ता है, ये बच्चा किसका है, ये बच्चा किसका है, ये बच्चा किसका है, दुत्कारों की आशीषें लेता, ये बच्चा किसका है, दुत्कारों की आशीषें लेता, रंग बिरंगी आती जाती कारों के अक्षर लिखता, ये बच्चा किसका है, ये बच्चा किसका है, ये बच्चा किसका है। राष्ट्रीय पर्व पर तिरंगे झंडे लिए आप में राष्ट्रीय भावना जगाता, राष्ट्रीय पर्व पर तिरंगे झंडे लिए आप में राष्ट्रीय भावना जगाता, अगरबत्ती बेच आपको खुशबुओं से रूबरू कराता, यह बच्चा किसका है, यह बच्चा किसका है। राष्ट्र समाज परिवार सभी से एक प्रश्न है कि यह बच्चा किसका है, यह बच्चा किसका है, यह बच्चा किसका है। और आप क्योंकि स्मिता जी ने नारी पे बात कही तो मैं एक नारी पे एक छोटी सी कविता, नारी पे राज रहेगी जी। नारी की अस्मिता को लेकर बहुत से सवाल उठ रहे हैं, बहुत कुछ लिखा जा रहा है, लेकिन जब भी नारी अस्मिता अस्तित्व और वजूद की बात सुनती हूँ या विचार करती हूँ तो यह पंक्तियाँ याद आती है कि ना होगी पूजा ना कोई मसीहा आएगा, मन की शक्ति का सृजन ही आकाश दिलाएगा। तो इसी सृजन को समर्पित है नारी पर यह कविता, आपके साथ साझा करना चाहूँगी। नारी भी होती है गुलाब सी, नारी भी होती है गुलाब सी, अलग अलग रंगों में आभा बिखेरती है, अलग अलग रंगों में आभा बिखेरती है, सुगंध बांटती है, प्रकृति महकाती है, गुलाब जल सी ठंडक देती है, नारी भी होती है गुलाब सी। गुलाब का सौंदर्य सभी को लुभाता है, लाल पीले सफ़ेद रंग एक नई अनुभूति की भाषा गढ़ते हैं, प्रकृति की धारा में बुलबुले से उठती गिरती रंगीन गुलाब की पत्तियों का भी एक अलग रस होता है। सच गुलाब मन को कितना मोहता है, अलग अलग रूपों में रंगों में महक में, तभी तो कहते हैं नारी भी होती है गुलाब सी, जो अलग अलग रंगों में रूपों में माँ बेटी पत्नी बहन सी प्रकृति में महकती है और पक्षियों की मीठी बोली सी हमारे घर आंगन में चहकती है और गुलाब की पत्तियों सी वह भी जब झड़ती है तो सुगंध की पुरवा हमारे इर्द गिर्द बिखेर कर वातावरण को स्वासित कर स्वर्गीय आनंद से हमें भर देती है। तो आओ इसकी महक को महसूस करें और जीवन में भर कर इस स्वास को फैलने दें, फैलने दें, बस फैलने दें। धन्यवाद। मेरी भी पहली कविता का शीर्षक बच्चे हैं और इस शीर्षक से तीन छोटी कविताएं मैं आपके साथ साझा करूंगी। एक, वे
रंगों को बिखेर देते हैं कागज पर और तलाशते रहते हैं उनमें औघड़ रूपाकार। वे रंगों को बिखेर देते हैं कागज पर और तलाशते रहते हैं उनमें औघड़ रूपाकार। सब चीजों के लिए कोई नाम है उनके पास, हर आकार के पीछे कोई कहानी बनती बुनती रहती है उनके मन में। कभी पूछ कर तो देखो ये क्या बनाया तुमने, झरने की तरह बह निकलती हैं बातें, नहीं प्रपात की तरह नहीं, झरने की तरह मीठी मंथर, कहीं थोड़ा ठहर जाती और फिर जहाँ राह देखती उसी दिशा में बह निकलती। भाषा जहाँ कम पड़ने लगती है उचक कर थाम लेते हैं कोई सिरा, मानो गिलहरी फुदक कर चढ़ गई हो बेरी के झाड़ पर। उनसे जब बात करो तो बोलो इस तरह जैसे बेरी का झाड़ बढ़ा देता है अपनी शाख को गिलहरी की तरफ। वे फुदक कर थाम लेंगे आपके सवालों का सिरा, पर जवाब की भाषा उनकी अपनी होगी। दूसरी कविता है, उसने अपनी उंगलियों के पोरों को डुबोया हरे रंग में और खींच दी है लकीरें हृदय पर। उसने गाढ़े नीले से रंग दिया है फलक को, सुर्ख लाल रंग को बिखेर दिया है उसने घर के आंगन में। पीले फूलों से ढक दिया है उसने आसपास की वनस्पतियों को, उसे हर बार चाहिए नया सफेद कागज जिसे हर बार सराबोर कर देना चाहता है वह रंगों से बच्चा रंगरेज। तीसरी कविता है, धूप और बारिश के बीच आसमान में तना इंद्रधनुष है मेरे बच्चे। आच्छादित है फलक इनकी सतरंगी आभा से, जिसके आर पार पसरा है हरा सबोर। उनके पीछे कहीं ज्यादा गाढ़ा हो जाता है आसमान का नीला, कहीं ज्यादा सरसब्ज हो जाती है धरती। दूसरी कविता है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। बचपन से सिखाया गया हमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करो, भाषा में या गणित में, विज्ञान और समाज विज्ञान में, हर विषय में सिखाया गया रिक्त स्थानों की पूर्ति करना। हर सबक के अंत में सिखाया गया यह, यहाँ तक कि बाद के सालों में इतिहास और अर्थशास्त्र के पाठ भी अछूते नहीं रहे इस अभ्यास से। घर में भी सिखाया गया बार बार यही सबक, भाई जब न जाए लेने सौदा तो रिक्त स्थान की पूर्ति करो, बाजार जाओ सौदा लाओ। काम वाली बाई ना आए तो झाड़ू लगाकर करो रिक्त स्थान की पूर्ति। माँ को यदि जाना पड़े बाहर गांव तो संभालो घर, खाना बनाओ, कोशिश करो कि कर सको माँ के रिक्त स्थान की पूर्ति यथासंभव। हालांकि भरा नहीं जा सकता माँ का खाली स्थान किसी भी कारोबार से, कितनी ही लगन और मेहनत के बाद भी। कोई सा भी रिक्त स्थान कहाँ भरा जा सकता है किसी अन्य के द्वारा, और स्वयं आप जो हमेशा करते रहे हो रिक्त स्थानों की पूर्ति, आपका अपना क्या बन पाता है कहीं भी कोई स्थान? नौकरी के लिए निकलो तो करनी होती है आपको किसी अन्य के रिक्त स्थान की पूर्ति। यह दुनिया एक बड़ा सा रिक्त स्थान है जिसमें आप करते हैं मनुष्य होने के रिक्त स्थान की पूर्ति, और हर बार कुछ कमतर ही पाते हैं आप स्वयं को एक मनुष्य के रूप में किसी भी रिक्त स्थान के लिए। एक और कविता सुनाऊंगी मैं, इसका शीर्षक है मन करता है। मन करता है धरती नुमा इस गेंद को लात मार कर लुढ़का दूं। मन करता है धरती नुमा इस गेंद को लात मार कर लुढ़का दूं, मुट्ठी में बंद कर लूं सुदूर तक फैले इस आसमान को, या इसके कोनों को समेटूं चादर की तरह और गांठ मार कर रख दूं घर के किसी कोने में। नदियों में कितना पानी यूं ही व्यर्थ बहता है, इसे भर लूं मटकी में और पी जाऊं सारा का सारा। इन परिंदों के पंख क्यों ना लगा दूं बच्चों की पीठ पर और कहूं उनसे उड़ो, भर लो उन्मुक्त उड़ान, चीर दो इस नभ को। इस कायनात में कोई भी सुख ऐसा न रहे जिसे तुम पा न सको, कोई भी दुख ऐसा न हो जिसकी परछाई छू भी सके तुमको। बहुत अदनासी है मेरी पहचान, बहुत सीमित है सामर्थ्य एक माँ के रूप में, लेकिन
कोई भी ताकत इतनी बड़ी नहीं जो रोक सके उन्हें इस जीवन को जीने से भरपूर। मैं दो तीन कविताएं आपको, एक तो राजस्थानी में आपको बताएं कविता, एक छोटी सी बात कहूं जाऊं। असिया गांव की कल्पना, जहां पहली बार कोई छोरी भाग गई हो कोई छोरा की ले रहा, तो कविता जे गांव में पहली बार भाग गई कोई छोरी, गांव में पहली बार भाग गई कोई छोरी, पड़ोस का छोरा के साग, कई गलियां का घनगरा मुंडा पर गरियाला का चपकर करबा लागे जा चुगलिया, कई गलियां का घनगरा मुंडा गरियाला का चपक करबा लागे जा चुगलिया, काण्या घूंघटा मसू झाकती बायरा का काना में उगाई ची आंखियां, काण्या घूंघटा मसू झाकती बायरा का कानाम उग्याई ची आँख्या, भगत का पड़ाम बग्याचा बाप का सपना, 66 देल पर एक जोड़ी परानी चपला, 66 देल पर एक जोड़ी परानी चपला, मुंडा बोलरी ची बाई की पगतड़िया, 66 देल पर एक जोड़ी परानी चपला, मुंडा बोलरी ची बाई की पगतड़िया, माई की चपला फर गांव में फली बेर भाग गीची कोई छोरी, 66 देल पर पड़ी एक जोड़ी परानी चपला, मुंडे बोलरी ची बाई की पगथड़िया, माई की चपला फर गांव में फली बेर भाग गीची कोई छोरी, कान तोड़ नूरी कान थरप गीची गांव की छोरी, धनाताई दनाताई चूतरा पर बीड़ी तंबाकू का धुंधाड़ो, दनाताई चूतरा पर बीड़ी तंबाकू को धुंधाड़ो, कालो करतोरियो छोरी को उजड़ो उनियारो, कालो करतोरियो छोरी को उजड़ो उनियारो, ख्यान की साम लीर लीर होती री छोरी की सावली, ख्यान की साम लीर लीर होती री छोरी की सावली, मीना ताई माई का सपना में झजोड़ तिरी कुआड़, मीना ताई माई का सपना में झजोड़ तिरी कुआड़, दसेड़ा सु दूर दूर घन दूर चली गया चा, छोरी का कान कर्ज में डूबा सु बच गयो जो एक बाप, या फिर हमेश के लेख पिंजड़ो तोड़ उड़गीची को अपंक पसार, पड़ोस का कोई छोरा के साग गांव में फली बेर भाग गीची कोई छोरी। एक कविता है भूख का अधिनियम, हिंदी की कविता है, शायद किसी भी भाषा के शब्दकोश में अपनी पूरी भयावहता के साथ मौजूद रहने वाला शब्द है भूख, शायद किसी भी भाषा के शब्दकोश में अपनी पूरी भयावहता के साथ मौजूद रहने वाला शब्द है भूख, जीवन में कई कई बार पूर्ण विराम की तलाश में कोमाओं के अवरोध नहीं फलांग पाती भूख, जीवन में कई कई बार पूर्ण विराम की तलाश में कोमाओं के अवरोध नहीं फलांग पाती भूख, पूरे विस्मय के साथ समय के कंठ में अर्धचंद्राकार झूलती रहती है, कभी न उतारे जा सकने वाले गहने की तरह, छोटी बड़ी मात्राओं से उगताई भूख की बारह खड़ी, हर पल गढ़ती है जीवन का व्याकरण, आखिरी सांस तक फड़फड़ाते हैं भूख के पंख, कठफोड़वे की लवलवान सख्त चोंच अंथक टीसती रहती है समय का काट, और भूख के पंजों में जकड़ी ये पृथ्वी अपनी ही परिधि में सरकती हुए
लौट आती है आरंभ पर, जहां भूख की बदौलत बरई होती है एक नदी। आखिरी सांस तक फड़फड़ाते हैं भूख के पंख, कठपोड़वे की लौलुभान सख्त चोंच, अंथक टीसती रहती है समय का काठ, और भूख के पंजों में जकड़ी ये पृथ्वी अपनी ही परिधि में सरकती हुई लौट आती है आरंभ पर, जहां भूख की बदौलत बरई होती है एक नदी। एक दिन भूख के भूकंप से थरथरा उठेगी धरा, एक दिन भूख के भूकंप से थरथरा उठेगी धरा। इस थरथराहट में तुम्हारी कपकपाहट का कितना योगदान, ये शायद तुम भी नहीं जानते। तने के वजूद को कायम रखने के लिए पत्तियों की मौजूदगी की दरकार का रहस्य भूख ने हमेशा से बनाए रखा है, पेट और पीठ के दरमियान एक फासला। भूख ने हमेशा से बनाए रखा है पेट और पीठ के दरमियान एक फासला, पेट के लिए पीठ ने धोया है दुनिया भर का भोजन। भूख ने हमेशा बनाए रखा है पेट और पीठ के दरमियान एक फासला, पेट के लिए पीठ ने धोया है दुनिया भर का बोझा। पेट की तलवार का हर बार सहा है पीठ की ढाल ने, भूख के विलोम की तलाश में निकले लोग आज तलक नहीं तलाश सके, पर्याय के भोर में डूबती रही भूख का समाधान। इन दिनों जितनी लंबी फेरिस्त है भूख को भूखे मारने वालों की, उनसे कहीं गुना भूखे पेट फुटपाथ पर बदल रहे होते हैं करवटें। इन दिनों जितनी लंबी फेरिस्त है भूख को भूखों मारने वालों की, उनसे कहीं गुना फुटपाथ पर बदल रहे होते हैं करवटें। इस दरमियान भूख से बेकल एक कुतिया निंगल चुकी होती है अपनी संतानें। इस दरमियान भूख से बेकल एक कुतिया निंगल चुकी होती है अपनी ही संतानें। घिसू बेच चुका होता है कफन, काल कोटरी से निकल आती है बूढ़ी काकी, इरोम शर्मिला चनू पूरा कर चुकी होती है भूख का एक दशक। यहाँ हजारों लोग भूख काट कर देह की ज्यामिति को साधने में जुटे रहते हैं आटो पहर, वहाँ लाखों लोग नीड़ों में सहमे चूजों के हलक में डाल रहे होते हैं दाना। एक दिन भूख का बवंडर उड़ा ले जाएगा अपने साथ तुम्हारे चमचमाते नीड़, एक दिन भूख का बवंडर उड़ा ले जाएगा अपने साथ तुम्हारे चमचमाते नीड़। अट्टालिकाओं पर फड़फड़ाती झंडियां हो जाएगी लीर लीर, फिर भूख स्वयं गढ़ेगी अपना अधिनियम, फिर भूख स्वयं गढ़ेगी अपना अधिनियम। और आखिरी कविता पिता की वर्णमाला। कविता का शीर्षक है पहला चुंबन। पहला चुंबन जो हमें याद नहीं रहता लेकिन हमारी देह पर अंकित हो जाता है। चेतना और स्मृति के इतिहास को कुरेद कर देखो, हमारी दादी नानी दाई नर्स या किसी डॉक्टर ने लिया होगा इस पृथ्वी पर आने के स्वागत में हमारा पहला चुंबन। जो हमें याद नहीं रहता लेकिन हमारी देह पर अंकित हो जाता है। चेतना और स्मृति के इतिहास को कुरेद कर देखो, हमारी दादी नानी दाई नर्स या किसी डॉक्टर ने लिया होगा इस पृथ्वी पर आने के स्वागत में हमारा पहला चुंबन, और सौंप दिया होगा माँ को, माँ ने लिया होगा दूसरा चुंबन। पहली बार हमने सूखे मुंह से माँ की छातियों को चूमा होगा। शैशव काल में हम जिसकी भी गोद में जाते चुंबनों की बौछार पाते, हर किसी में खोजते हमारी माँ जैसी छातियां। हम नहीं जानते कितनी स्त्रियों का दूध पीकर हम बड़े हुए, कितनी स्त्रियों ने दिया हमें अपना पहला चुंबन। थोड़ा सा बड़ा होते ही खेल खेल में हमने कितने कपोलों पर अंकित किया अपना प्रेम। हम नहीं जानते जन्म से मृत्यु तक कितने होते हैं जीवन में चुंबन। हम नहीं जानते जानवरों में जैसे माएं अपनी जीभ से चाट चाट कर अपनी संतान को संवारती है, मनुष्यों के पास चुंबन होते हैं जो जिंदगी संवारती है। और ये कविता है प्रेम के दिन। कुछ तो अलग होते ही हैं जब आसमान धरती के इतना नजदीक आ जाता है
कि आप मन चाहा सितारा तोड़कर प्रिय के बालों में लगा सकते हैं, फूल की तरह। कुछ तो अलग होते ही हैं जब आसमान धरती के इतना नजदीक आ जाता है कि आप मनचाहा सितारा तोड़कर प्रिय के बालों में लगा सकते हैं, फूल की तरह। और फूल, फूल तो खुद ब खुद रास्तों में बिछे चले आते हैं चुंबनों की तरह। उन दिनों सकरी तंग गलियों में भी खिलने लगते हैं खुशबू के बगीचे, लगातार चौड़ी होती सड़क के बचे खुचे पेड़ों पर परिंदे बना लेते हैं घोंसले। बिना हील हुज्जत के खाकी वर्दी वाले कारिंदे मामूली आदमी को बना लेने देते हैं चौराहे पर कमाई का ठिया। एक मालिन बेचती है नेता और देवताओं के लिए फूल मालाएं, प्रेमियों के लिए सारे फूल मुफ्त हैं। न अखबारों में खबरें होती है, नहीं विज्ञापन। ताजमहल और निषाद बाग, बेबीलोन के झूलते हुए बगीचों के साथ संसार के सर्वाधिक सुंदर उद्यानों की तस्वीरें होती हैं वहाँ। टीवी के तमाम चैनल खामोशी के साथ दिखाते हैं प्रेम कथाएं और प्रेम गीत। सरकारें कूकती कोयल की तरह चुपचाप पास करती हैं प्रेम के समर्थन में सारे कानून, कहीं कोई विरोध नहीं होता। ऐसे दिन इस पृथ्वी पर नहीं है अभी, लेकिन कामना करने में क्या हर्ज है। एक आखिरी कविता, अभी जो कुछ हुआ है आप सब जानते हैं उसी को संदर्भित। यह श्रद्धांजलियों का नहीं सलामियों का समय है। जब देवताओं को फूल बरसाने चाहिए थे राजपथ पर उमड़ी हुई जनशक्ति पर, चुनी हुई सरकार अपनी ही जनता पर लाठियां पानी और गोलियां बरसा रही थी। जो काम लाखों नेता हजारों नकली संत पेशेवर प्रवचनकर्ता मैनेजमेंट गुरु ठेके पर लिखने वाले संपादक जनता का जाप करने वाले अबूझ लेखक पुरस्कृत और पुरस्कार कामी कवि नहीं कर सके, वो कुछ दरिंदों से अपने दोस्त के साथ लड़ती भिड़ती और आखिरकार मौत के आगोश में समा गई एक लड़की कर गई। इसीलिए कहता हूं कि इतिहास बनाने के लिए अखबार में इश्तिहार नहीं देना पड़ता, मनुष्य के साहस से बड़ा कोई क्रांतिकारी काम नहीं होता। थैंक यू। मैं जानता हूं समय बहुत तेजी से दौड़ रहा है, बिल्कुल बिल्कुल 5 मिनट। छोटी छोटी कुछ कविताएं पढ़ूंगा। पहली कविता राजस्थानी की, इसलिए कि मुझे राजस्थानी के लेखन के लिए जाना जाता है। आओ बातें करा भूखा करसाण की बाता में, मोटा सेठ की बातों को भाग दे, उमसु घटा दिया महाजन को ब्याज, महीना को राशन माँ की दवाई, बाप का कुर्ता की सिलाई, बीबी की फाटी लुगड़ी बदलबा को खर्च, टाबरा की पढ़ाई, मोटियार बहन को डायजो और अपनी पुरानी साइकिल की रोज रोज मरम्मत को खर्च। फेरू भी जब बच जा राय न काई तो देखा सलीमो और गावा, देखा है पहली बार साजन की आंखों में प्यार, आओ बातें करा। यादों की एक कविता, इस विषय को शायद किसी ने नहीं छुआ। पिता अभी अभी मैंने कार खरीदी है, लेकिन वो सुख नहीं मिल पा रहा है सड़क पर चलने का जो मिलता था आपकी साइकिल पर बैठे हुए। एक्सीलेटर पर पांव का दबाव बढ़ाते ही हवा से बातें करने लगती है ये कार, मगर हवाओं में वो खुशबू कहां जो कभी महसूस हुआ करती थी आप अंगुली पकड़कर चलते हुए। पिता दुनिया की नजरों में कार भले ही हो एक स्टेटस सिंबल, मगर आपकी साइकिल पर बैठने के रईसी के दिनों के आगे पान भरती है संसार की सारी लग्जरी गाड़ियों की सवारी। पिता संभव हो तो एक बार फिर बैठा लो मुझे अपने उसी पुरानी साइकिल के कैरियर पर। कुछ छोटी कविताएं, बहुत छोटी कविताएं, जिस संदर्भ को प्रेमचंद भाई ने छुआ था। बेटियों के हाथों में अखबार दो, पढ़ने दो उन्हें खबरें सभी तरह की, समझने दो कि कैसी तैयारी करनी है उन्हें अपनी अस्मिता की रक्षा के लिए जुए की मर्यादा लादे हुए धर्मराजों की सभा में। दूसरी कविता, आकाश की न जाने कौन सी, मेरी जितनी बेटियां यहां पर बैठी हैं, आकाश की न जाने कौन सी सुरंग से निकल आते हैं शिकारी बाज,
चिड़िया मेरी, उड़ने के लिए पंख जरूर फैलाना, पर भूलना मत अपनी चोंच को पैना करना। याद रखना, तेरी चोंच का पैनापन ही लिखेगा तेरे हिस्से का आकाश और जमीन सारी दुनिया के हिस्से की भी। और आखिरी कभी उससे पहले प्रेम की एक छोटी सी कविता और फिर आखिरी कविता। रात के इस तीसरे पहर में कोई आहट भी नहीं है दूर दूर तक, मगर मैं सुन रहा हूं वो गीत जिसे गुनगुना रही हो तुम। मैं अचानक भीग उठाऊं एक परिचित खुशबू से, शायद सन्नाटे के गुलाब को मेरी पुरानी किताब में छुपा रही हो तुम। आखिरी कविता। सुख की चाह में जलाते हैं जो दीपक, मंदिर में उगे पीपल के तले हर शाम, सोचकर कि पीपल में होता है देवताओं का वास, वही लोग काट डालेंगे जड़ों से पीपल को, उग आया जो कभी घर की दीवारों के सहारे पीपल। देवताओं, अपना सुख चाहते हो तो मर्यादा में रहना। If you like, we can take another 5 minutes of reading. एक मेरे मन की कविता। पुरस्कार कई मिले लेकिन स्थिति यह रही कि माँ बाप दोनों अनपढ़ हैं, मेरे केवल फोटो देख सकते हैं, अखबार में न्यूज मेरी पढ़ नहीं सकते, और पुरस्कार की न्यूज कई बार गांव में छपती है तो केवल फोटो देख के खुश हो जाते हैं। तो मैंने अपने पिता को समर्पित एक कविता लिखी जो किसान है। पिता की वर्णमाला। पिता के लिए काला अक्सर भैंस बराबर, पिता के लिए काला अक्सर भैंस बराबर, पिता नहीं गए कभी स्कूल, पिता नहीं गए कभी स्कूल, जो सीख पाते दुनिया की वर्णमाला। पिता नहीं गए कभी स्कूल, जो सीख पाते दुनिया की वर्णमाला, पिता ने कभी नहीं किया काली स्लेट पर जोड़ बाकी गुणा भाग। पिता आज भी नहीं उलझना चाहते किसी भी गणितीय आंकड़े में, किसी भी वर्णमाला का कोई अक्षर कभी घर बैठे परेशान करने नहीं आया पिता को, किसी भी वर्णमाला का कोई अक्षर घर बैठे परेशान करने नहीं आया पिता को। पिता बचपन से बोते आ रहे हैं हल चलाते हुए स्याह धरती की कोख में शब्द बीज। पिता बचपन से बोते आ रहे हैं हल चलाते हुए स्याह धरती की कोख में शब्द बीज। जीवन में कई बार देखी है पिता ने खेत में उगती हुई पंक्तिबद्ध वर्णमाला। पिता की बारा खड़ी आषाढ़ के आगमन से होती है शुरू, चैत्र के चुकतारे के बाद चंद बोरियों मंडे में भरी पड़ी रहती है शेष बची हुई वर्णमाला। सालों से इसी वर्णमाला के शब्द बीज भरते आए हमारा पेट। पिता ने कभी नहीं बोई गणित, वरना हर साल यूं ही आकातीज के आसपास साहूकार की बही पर अंगूठा चस्पा कर कभी अनमने से घर नहीं लौटते पिता। आज भी पिता के लिए काला अक्षर भैंस बराबरी है, मेरी कविताओं के सारे शब्द युग्म नहीं बांध सकते पिता की सादगी। पिता आज भी बो रहे हैं शब्द बीज, पिता आज भी काट रहे हैं वर्णमाला, बारा खड़ी आज भी खड़ी है पिता के समक्ष हाथ बांधे, पिता के समक्ष हाथ। क्या वही कविता मैं वापस सुनाता हूं जो अधूरी रही थी? ये श्रद्धांजलियों का नहीं सलामियों का समय है, जब देवताओं को फूल बरसाने चाहिए थे राजपथ पर उमड़ी हुई जनशक्ति पर, चुनी हुई सरकार अपनी ही जनता पर लाठियां पानी और गोलियां बरसा रही थी।
जो काम लाखों नेता हजारों नकली संत पेशेवर प्रवचनकर्ता मैनेजमेंट गुरु ठेके पर लिखने वाले संपादक जनता का जाप करने वाले अबूझ लेखक पुरस्कृत और पुरस्कार कामी कवि नहीं कर सके वो कुछ दरिंदों से अपने दोस्त के साथ लड़ती भिड़ती और आखिरकार मौत के आगोश में समा गई एक लड़की कर गई। इसीलिए कहता हूं कि इतिहास बनाने के लिए अखबार में इश्तिहार नहीं देना पड़ता, मनुष्य के साहस से बड़ा कोई क्रांतिकारी कदम नहीं होता है। मनुष्य की नाना योनियों का वर्णन करने वाले धर्म ग्रंथ नहीं बताते कि स्त्री की योनि में पत्थर भर देने वाली पुलिस पशुता की किस योनि में आती है। मनुष्य की नाना योनियों का वर्णन करने वाले धर्म ग्रंथ नहीं बताते कि स्त्री की योनि में पत्थर भर देने वाली पुलिस पशुता की किस योनि में आती है। सम्मान के लिए अहर्निश अनशन करने वाली एक स्त्री मनुष्य की गरिमा का कौन सा शिखर है। अपनी ही बेटी बहन माँ पत्नी से दुष्कर्म करना किस जन्म के कर्म फल हैं, अज्ञात ईश्वर का गुणगान करने वाले धर्म ग्रंथ नहीं बता पाएंगे। इसीलिए कहता हूँ कि इन्हें दीमकों का भोजन बन जाने दो। सृष्टि के बचे रहने के लिए धर्म ग्रंथों से कहीं ज्यादा जरूरी है दीमकें। ठूंठ को मिट्टी में मिलाने के लिए अनिवार्य है दीमकों का बढ़ते जाना। चारों तरफ से घिर घिर आते हताशा के काले बादलों के बीच दरिंदगी और वहशीपन के हाहाकारी समय में चमकती है एक दामिनी और सबको जगाती हुई अचानक सारे अंधकार को भेद कर हमारे हाथों में थमा जाती है मशाल। इसीलिए कहता हूं कि शक्तिशाली होने के लिए फोर्ब्स पत्रिका में नाम छपना जरूरी नहीं, एक साधारण लड़की भी दुनिया की सबसे ताकतवर महिलाओं से कहीं अधिक प्रभाव पैदा कर सकती है। अज्ञात ईश्वर का कोई पुत्र दूत या अवतार नहीं आता किसी काल में बदलाव लाने के लिए, कई बार एक घटना ही नहीं दुर्घटना भी ला देती है बदलाव। मोहनदास गांधी को रेल से फेंक देने वाले अंग्रेज नहीं जानते थे कि एक दिन यही आदमी उखाड़ फेंकेगा ब्रिटिश राज। बलात्कार के बाद दामिनी को सड़क पर फेंकने वाले दरिंदे भी नहीं जानते थे कि एक लड़की के कारण लोग खुद ब खुद उतर आएंगे सड़कों पर और सरकार ठप कर देगी जनजीवन। इसीलिए कहता हूं कि सरकारों नेताओं और देवताओं के भरोसे रहना ठीक नहीं, ये श्रद्धांजलियों का नहीं सलामियों का समय है, कार्यवाहियों का समय है, श्रद्धांजलियों का नहीं कार्यवाहियों का। शुक्रिया, थैंक यू। हेलो, मेरा सब कवियों से सवाल है कि कविता तो दिल से निकलती है और आप सब लोगों ने पन्नों का सहारा लिया तो हमें इतना रस नहीं आया, तो मैं इसका आदर चाहता हूँ और मैं भी एक कविता छोटी सी। जरा पाने की चाहत में बहुत कुछ छूट जाता है, ना जाने सब्र का धागा कहाँ पे टूट जाता है। गनीमत है नगर वालों लुटेरों से लुटे हो तुम, हमें तो गाँव में अक्सर दरोगा लूट जाता है। We have another gentleman who wants to do a reading. Is that okay? He wants to do a small reading. Is that okay? एक कहानी सुनो, एक कविता सुनो, उठते धूल के गुबार सुनो, गलियों में खेलते किरदार, गुल्ली डंडों की टंकार, नंगे पैरों की आवाज, मुर्गे की बांग, बैलों की गली की घंटी, अब काकी की जगह आंटी, काका की जगह अंकल, ये सड़कों का शहर पहचान खोते रिश्ते, खामोशी में सिसकते भागती जिंदगी सुबह से शाम, नहीं फुर्सत किससे करे बात, घर में टीवी और बीवी पड़ोसी से क्या काम, मिले तो कल राम राम। भागती जिंदगी एक शाम अपनों के लिए अपनों के नाम, होते रिश्तों में रात के दिए एक रात जले, पूरी रात जले, दीपक की लो भपकी, गांव जल गया शहर मर गया, गांव में झोपड़े थे थू थू कर जले, शहर था कंक्रीट का जंगल, मंजिलें लटक गई, भाग जिंदगी ठहर गई, केवल बस रोटी की चाह, रोटी मिले तो कपड़े ढके वहाँ, जब कपड़े ढके वहां तो मकान की चाह जगी, इसी मकान घरेलू की चाह ने रचा इतिहास, बसते शहर गांव का करते प्रयास। थैंक यू वेरी मच लेडीज एंड जेंटलमैन, वी विश टू थैंक आवर इलस्ट्रियस पैनल ऑफ पोएट्स। थैंक यू वेरी मच।